સુરતના વેસુ વિસ્તારમાં ટ્રાવેલ્સ એજન્સી લાગ્યા ટ્રાવેલ્સ મલેશિયા બાલી ફરવા જવાના રસ્તા અને આકર્ષક પેકેજ ઓફર કરી બુકિંગ પેટે નાણાં અમદાવાદ અંકલેશ્વર મુંબઈ કાનપુરના લોકો લાલચમાં આવી વિદેશ ફરવા જવાના ચક્કરમાં છેતરાયા હતા પિસ્તાલીસ થી વધુ લોકોના લાખો રૂપિયા લઈ એજન્સી ભૂગર્ભમાં ઉતરી ગઈ જે મામલે ભોગ બનનાર લોકોએ વેસુ પોલીસ સ્ટેશનમાં ફરિયાદ આપી છે હું કૃષિ પરમાર જામનગરથી છું વેસુ સુરતમાં આવેલ ટ્રીપ એલાયન્સ કરીને કંપની છે જેને અમારી સાથે સ્કેમ કર્યો છે ત્રણ લાખ રૂપિયાનો અમે એમની પાસે ટ્રીપ બુક કરાવેલી હતી ચાર જણા માટેની સિંગાપુર જવાનું હતું તો પહેલાં એ લોકોએ હાફ પેમેન્ટ અમારી પાસેથી લઈ અને ટિકિટ્સ બુક કરી પછી જવાના આગલા દિવસે એ લોકોએ અમારી ટિકિટ કેન્સલ કરી નાખી અમને ફૂલ અમારી સાથે એ લોકોએ એવું કીધું હતું કે ફૂલ પેમેન્ટ પે કરશો ને પછી જ બુકિંગ થશે તો અમે એને ફૂલ પેમેન્ટ કર્યું હતું જે દિવસ અમારે જવાનું હતું એના આગલે દિવસે એ લોકો એની ઓફિસ ક્લોઝ કરીને ભાગી ગયા છે અમે એના ઓનર સાથે વાત કરી ઓફિસ રેન્ટ ઉપર હતી હવે ઓફિસના જે ઓનર છે એ કાંઈ જવાબ નથી આપતા અમને અમે જામનગર બી ડિવિઝનમાં કમ્પ્લેન લખાવેલી છે પણ ત્યાંથી પણ કોઈ અમને રિસ્પોન્સ નથી મળ્યો હજી સુધી સાયબર ક્રાઇમમાં એ કમ્પ્લેન કરેલી છે પણ ત્યાંથી એ રિસ્પોન્સ નથી મળ્યો અમારી પાસે બધા પ્રૂફ છે અને બધી જ ડિટેલ્સ છે તો પ્લીઝ હેલ્પ કરો અમને આ વસ્તુ માટે नमस्कार मेरा नाम सुमन गोयल है मैं कानपुर उत्तर प्रदेश से बात कर रही हूँ हमने अभी सात मार्च को सूरत की एक कंपनी जो कि वेसो में है ट्रिप अलायंस के नाम से उसे दुबई का पैकेज लिया पंद्रह पंद्रह जनों का तो उन्होंने उसका सिक्सटी परसेंट हम हमसे एडवांस मांगा जिसकी कीमत पांच लाख पैंतालीस हजार रुपए है हमने बैंक के थ्रू तो उनको ट्रांसफर कर दिया बदले में उन्होंने हमें एयर टिकट का पीएनआर दे दिया अब हमने 18 तारीख को जब हमारा पीएनआर चेक करा तो वहां उसमें वो टिकट कैंसिल शो कर रही थी जब हमने उनसे कांटेक्ट किया तो वो बोले कि आप चिंता मत कीजिए राउंड ट्रिप है आपको वीजा और टिकट सब कंफर्म टाइम पे मिल जाएगा लेकिन तब से उनका फोन लगातार बंद आ रहा है हम उनसे कॉन्टेक्ट नहीं कर पा रहे हैं हम उनके ऑफिस जब विजिट करा तो उनका ऑफिस भी बंद आ रहा है हम उनसे किसी भी तरह का कोई कॉन्टेक्ट नहीं कर पा रहे हैं और ये मेरे साथ ही उन्होंने बहुत जन और और लोगों के साथ भी करा है कम से कम पच्चीस से तीस लोग हैं इसके हमारे पास पूरे प्रूफ भी है हमने कानपुर में साइबर सेल में उनके खिलाफ एप्लीकेशन भी डाल दी है, करवा दी है है करवा मैं विनती करती हूं कि जो लोग सूरत पुलिस में प्रशासन में या मीडिया से हैं प्लीज वो लोग आगे आए और उन लोगों को पकड़वाने में हमारी मदद करें मैं नहीं चाहती कि जो हमारे साथ हुआ है वो किसी और के साथ भी हो धन्यवाद हाय मेरा नाम प्रियंका भगत है मैं थाने मुंबई से आ, मुंबई से बात कर रही हूँ हमको ट्रिप अलायंस ये कंपनी ट्रिप अलायंस टू थर्टी फोर सूरत एक्सुल शॉपिंग सेंटर सूरत ये कंपनी ने फ्रॉड किया है दो लाख का फ्रॉड किया है हमसे पैसे लेकर बोले कि टिकट्स टिकट्स दे रहे हैं बट अभी तक टिकट्स नहीं दिया है और ऐसे ही फ्रॉड इन्होंने सिर्फ हमारे साथ नहीं बल्कि और 20 जन के साथ किया है, जिनके डिटेल्स हमारे पास है सब ने में एप्लीकेशन लिखवाया है बट आगे कुछ स्टेप्स नहीं हुए हैं पुलिस हमको एंटरटेन नहीं कर रही है तो प्लीज़ हमारा द, हमारी दरख्वास्त है आप लोगों से कि आप प्लीज़ हमारी हेल्प करें जो भी सूरत वे, वेसू में ये आदमी को जानता है तो उससे कुछ डिटेल्स निकल निकलवाइए क्योंकि ये इसका शॉप भी आ, रेंट एग्री रेंट पे है और रेंट भी उसने हम हमने जब भी ओनर को पूछा तो ओनर ने बताया है कि वो वेरीफाइड हम उन्होंने पोलिस वेरिफिकेशन भी किया है बट वेसु पोलिस वे, वेसु पोलिस वाले अभी तक हमारी कोई सहायता नहीं कर रहे हैं हमने आ, सूरत एसीपी ऑफिस में भी कंप्लेंट डाला है मुंबई में बहुत सारे कंप्लेंट डाले गए हैं बट उसके ऊपर कोई भी एक्शन लेता हुआ नज़र नहीं आ रहा है आपके माध्यम से हम यही चाह कि हमारे इस पे जल्द से जल्द कोई एक्शन ले लें हेलो मेरा नाम वैभव ठाकुर है ट्रिप uh, अलाइंस नाम की एक कंपनी है जिनका ऑफिस में था उन्होंने हमारे साथ और हमारे साथ साथ और भी कई लोग हैं जिनके साथ फ्रॉड किया है वह हमसे वीज़ा के नाम पे चौदह हजार छः सौ रुपये का फीस ली और वह भाग गई है मैंने तो यहाँ एफआईआर कर दी है साथ में कई लोगों के और भी ज़्यादा पैसे लेकर भागी है यह कंपनी का ऑफिस जो सूरत में था वह भी बंद है अब हम उन्हें फ़ोन लगा रहे हैं तो फ़ोन भी उन्हें नहीं लग रहा है तो कृपया हमारी मदद करें